रुको रुको भाई रुको, अभी तो कोको का सिक्योरिटी चेक होगा, कंगन पास हुए या फेल। अभी कोको महाराज जी सोच रहे हैं कि अभी चेक करता हूँ। अब परमिशन मिल गई है हाथ पे बैठने की। अब महाराज जी हाथ पे आते हैं और फिर चेकिंग पे लग जाते हैं। जैसे कह रहे हो मम्मा, ये तो भाई समझ से बाहर है मेरे भी। अब कोको को कौन समझाए भाई, ये तो कंगन ऐसे ही होते हैं, डालने पड़ते हैं। अगर मेरा कोको आपको अच्छा लगा हो तो कोको को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू।